दोस्तों, जम्मू कश्मीर इस वक्त भयंकर तबाही से जूझ रहा है। लगातार बारिश और भूस्खलन ने हालात बिगाड़ दिए हैं। वैष्णो देवी यात्रा मार्ग पर भूस्खलन से अब तक 34 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। यात्रा को फिलहाल रोक दिया गया है। नदियां उफान पर हैं, पुल और सड़कें बह गईं, हजारों लोग फंसे हुए हैं। सरकार ने बचाव अभियान तेज कर दिया है और लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। दोस्तों, प्रार्थना है कि हालात जल्द सुधरें। वीडियो को लाइक शेयर करें और ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।